माशाल्लाह जी बकरा मंडी के अंदर एक प्योर बर्बरी नस्ल का ब्रीडर है। माशाल्लाह ब्रीडर की आप क्वालिटी चेक कर ले, बिल्कुल हरण करास जिनको बोलते हैं ना, खड़े कानों के अंदर। अल्हम्दुलिल्लाह जितने भी मेरे शौकीन दोस्त ना ऐसे यानी प्योर बर्बरा ब्रीडर रखना चाहते हैं, मेरे भी राब्ता भी करें 0312 44 78 239। माशाल्लाह प्योर क्वालिटी के अंदर बर्बरा है। पहले आप क्वालिटी चेक कर लें, दांत भी चेक करा दो। माशाल्लाह ब्रीडर के शौकीन दोस्तों के लिए जो इस तरह के ब्रीडर यानी इस तरह की बकरियां जिसने रखी हुई ना, माशाल्लाह प्योर क्वालिटी के अंदर बकरे की। माशाल्लाह आप गर्दन भी देख रहे हैं ना। वीडियो पसंद है आप दोस्तों ने लाइक शेयर कमेंट में आप दोस्तों ने माशाल्लाह ज़रूर लिखना है। बाकी चीज़ कैसी लगी वो आपने खुद बताना है माशाल्लाह से।